ये है लैपकेयर का बोल्ट प्रो पावर बैंक। तो ये है गाइस पावर बैंक लैपकेयर का बोल्ट प्रो 2000 mAh पावर बैटरी, और इसके अंदर हमें मिलता है 2 USB आउटपुट और एक C टाइप जो इनपुट भी है आउटपुट भी है। तो बीच में जो ये सेंटर में नाम लिखा हुआ है ये लैपकेयर का लोगो है, और ये है LED जिसमें बताता है पावर बैंक की कितना चार्ज है और कितना नहीं। ये 2000 mAh पावर बैंक है और वाकई में मुझे लगता है ये 2000 mAh का है। देखा जाए तो इसके अंदर 10 LED है। ये पावर बैंक इमरजेंसी लाइट के लिए भी बहुत काम का है।